हेलो गाइस, राधे राधे सभी को। जय सिया राम। दोस्तों कैसे हो? आई होप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी स्वस्थ हूँ, बधाई मस्त हूँ। और अभी चल रहा है बहुत मस्ती का टाइम। तो ये देखिए भाई दोस्तों, हम लोगों में लड़ाई हो रही थी, इतने में आ गए मेरे पिताजी। तो पिताजी के साथ कुछ बातें चीतें हंसी मजाक हो रही थी। कहाँ कहाँ से देख रहे हो मेरा ब्लॉग ज़रूर बताना दोस्तों, कैसा लगता है ये भी बताना कमेंट करके। तो ये देखिए भाई, अभी तो चल रही है छोटी सी पार्टी, वो भी पास्ता पार्टी। और इस पूरे ब्लॉग में बने रहना, मेरे बच्चों की मस्ती लड़ाई देखना और बारिश का मज़ा लेते हुए। हम लोग तो निकल पड़े हैं, तो आप लोग कहाँ निकल रहे हो? हम लोग तो यहीं थोड़े पास में घूमने गए हैं, क्योंकि बारिश का अच्छा मौसम था तो बहुत मज़ा आया। तो एक दो रील भी बनाई और बहुत इन्जॉय लिया बारिश का मज़ा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बारिश का मज़ा लेते हुए। तो हम लोग आ गए हैं मंदिर में। ये देखिए भगवान जी यहाँ पर सदा पालने में झूलते रहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग बहुत अच्छे भजन चल रहे थे, तो यहाँ मंदिर आए। मंदिर में मैंने भगवान जी को झुलाते रहे और बहुत अच्छी वीडियो भी बनाई, एक दो काफ़ी सारे लोगों के साथ। ये देखिए भाई, सब लोग मज़े ले रहे हैं, हेलो हाय बोल रहे हैं। तो सभी को हाय दोस्तों। चलिए ब्लॉग इसी मस्ती के मजाक के साथ आगे बढ़ते हैं।